إله إلا الله محمد رسول الله أنت الرحمن يا الله أنت الرحيم يا الله أنت السلام يا الله أنت العزيز يا الله أنت القدوس يا الله أنت الجبار يا الله أنت الغفور يا الله أنت الغفار يا الله أنت العليم يا الله أنت القهار يا الله أنت المعطي يا الله أنت الوهاب يا الله أنت الشاكر يا الله أنت الحميد يا الله أنت الواحد يا الله أنت الجميل يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج ہم انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی کے نام الشافی پر بات کریں گے. الشافی شفا دینے والا, ہر قسم کی بیماریوں سے شفا عطا کرنے والا, خواہ جسمانی ہو یا روحانی. حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں جو انسان کو بیماری سے نجات دے سکے, کیونکہ ہر چیز کا خالق وہ خود ہے اور ہر چیز کا علم بھی اسی کو ہے. بیماری کے اسباب کچھ بھی ہوں لیکن حقیقت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی ہے جو شفا دیتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان کوشش نہ کرے, کوشش ضرور کرے, لیکن یقین اس بات پر رکھے کہ بیماری اس وقت تک جا نہیں سکتی جب تک اللہ تعالیٰ کا اذن نہ ہو. تو جتنے بھی تکلیف دہ امراض ہیں ان سب کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی شفا دیتا ہے, جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے. اور پھر حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دم کیا کرتے تھے اس میں بھی یہ فرماتے امسح البأس رب الناس بیدک الشفاء لا یکشف الکرب الا انت, اے لوگوں کے رب تکلیف دور کر دے, شفا تو تیرے ہی ہاتھ میں ہے, تیرے سوا اس کو دور کرنے والا اور کوئی بھی نہیں. ایک اور روایت میں آتا ہے کیا فرماتے انت الشافی لا شافی الا انت, تو ہی شافی ہے یعنی شفا دینے والا ہے, مرض کو درست کرنے والا ہے, تکلیف کو دور کرنے والا ہے, تیرے سوا شفا دینے والا کوئی بھی نہیں. اور پھر انسان کا یہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ شفا دینے والا ہے. اس لیے انسان جب بھی کسی بیماری میں مبتلا ہو, چھوٹی بیماری ہو یا بڑی ہو, روحانی ہو یا جسمانی ہو, یا کسی قسم کی بھی کوئی رکاوٹ ہو, تو وہ اپنے رب ہی کو پکارے. اس سلسلے میں قرآن مجید میں آتا ہے وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ, ایوب علیہ السلام جو ایک طویل بیماری میں مبتلا ہو گئے تھے تو انہوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پکارا, اپنے رب کو پکارا انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, کہ مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو ارحم الراحمین ہے. فاستجبنا له, تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی. فکشفنا ما به من ضر, اور جو بھی اس کو تکلیف تھی اس سے ہم نے ہٹا دی. وآتیناہ اہلہ ومثلہم معہم رحمتا من عندنا وذکرا للعابدین, اور اس کے ساتھ اس کے گھر والے اور ان کی مانند اور بھی عطا کر دیے اپنے پاس سے رحمت کے لیے اور ان لوگوں کے لیے یاد دہانی جو عبادت کرنے والے ہیں. یعنی عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب ایک انسان عبادت کرتا ہے یا اللہ کے قریب ہوتا ہے تو اس کا خیال یہ ہوتا ہے کہ شاید مجھ پر کوئی تکلیف نہیں آئے گی یا بیماری نہیں آئے گی, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا امتحان کے لیے بنائی ہے. اور اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں خود قرآن مجید میں بتا بھی دیا ہے کہ تم مختلف چیزوں سے ضرور آزمائے جاؤ گے. تو بیماری بھی ایک آزمائش ہوتی ہے جو انسان کے جسم پر آتی ہے, اور بعض اوقات اللہ کے بہت نیک بندے شدید بیمار ہو جاتے ہیں, جس کی مثال حضرت ایوب علیہ السلام ہے. لیکن ساتھ ہی انسان کو یہ یقین بھی رکھنا چاہیے
कि अल्लाह सुबहानो ताला ही शिफा देने वाला है, यानी बीमारी अगर उसकी तरफ से आई है तो शिफा भी उसी की तरफ से आएगी। और यहाँ फरमाया कि जितने भी इबादत गुजार हैं अगर वो किसी ऐसी तकलीफ में मुबतला हो तो उन्हें अपने रब ही को पुकारना चाहिए। बुलाजिम कबीला के एक आदमी से रिवायत है, वो कहते हैं कि मैंने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, आप किन चीजों की तरफ दावत देते हैं, यानी आपका मैसेज क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उस अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ जो यकता है, यानी एक है, कि जब तुम पर कोई मुसीबत आती है तो तुम उसे पुकारते हो और वो तुम्हारी मुसीबत दूर कर देता है। जब तुम किसी बयाबान जंगल में रास्ता भूल जाओ, रास्ता खो दो और उससे दुआ करो तो वो तुम्हें वापस पहुंचा देता है। जब तुम कहत सालिम में मुबतला हो, यानी तुम्हारी जमीन से फसलें ना उगे, और उससे तुम दुआ करते हो तो वो तुम पर पैदावार जाहिर कर देता है। यानी दूसरे लफ्जों में वो जिसके पास हर चीज का कंट्रोल है, जिसके कब्जे कुदरत में है हर चीज उसी के हुक्म से होती है, तो तुम अपनी मुश्किलात में उसी को पुकारो। हकीकत यह है कि अल्लाह सुब्हानहु ताला को किसी भी काम के करने के लिए किसी सबब की जरूरत नहीं होती, कि कोई सबब हो तो फिर वो काम हो। अल्लाह ताला असबाब का मोहताज नहीं, वो तो बगैर असबाब के, बगैर इलाज के, बगैर दवा के भी शिफा दे सकता है। और इसकी कई एक मिसालें हम देखते हैं। मसलन इब्ने अब्बास कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान किसी ऐसे बीमार की इयादत करता है जिसकी मौत का वक्त करीब ना आया हो और 7 मरतबा ये कहे कि मैं अल्लाह से सवाल करता हूँ जो अर्श अजीम का रब है कि वो फुला को इस तकलीफ से शिफा अता फरमाए, तो अल्लाह ताला उसे शिफा अता फरमा देता है। यानी अगर कोई शख्स ये दुआ पढ़े तो अल्लाह ताला इस दुआ की बरकत से शिफा दे देते हैं। अस्अलुल्लाह अलअजीम रब्बल अर्शिल अजीम अन यशफियक, और 7 बार इस दुआ को कम से कम दोहराए। इसी तरह जिस भी बीमार की आदत के लिए इंसान जाए तो उसके पास ये दुआ पढ़नी चाहिए, और उसके जो इयादत करने वाले हैं या उसको असिस्ट करने वाले हैं वो भी उस पर बार बार इसको पढ़ सकते हैं। फिर इसी तरह हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने बगैर दवा के हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम का बांझपन दूर कर दिया और उनकी वाइफ का भी। कुरान पाक में आता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिगुलामिन इस्मुहु यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिया قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا। اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے زکریا، ہم تمہیں ایک لڑکے کی بشارت دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا، اس سے پہلے اس نام کا کوئی دوسرا آدمی ہم نے پیدا نہیں کیا، یعنی دنیا میں یہ پہلا بچہ ہوگا جس کا نام یحییٰ ہوگا۔ زکریہ علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے پروردگار، میرے ہاں لڑکا کیسے ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ ہے اور میں بڑھاپے کی حد کمال کو پہنچ چکا ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں ایسا ضرور ہوگا، تیرا رب یہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرے لیے بہت آسان ہے، اس سے پہلے میں تجھے پیدا کر چکا ہوں جبکہ تو کوئی چیز نہ تھا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے بغیر کسی سبب اور ذریعے کے براہ راست حضرت زکریہ اور ان کی اہلیہ کا بانجھپن دور کر دیا صرف دعا کی وجہ سے۔ اللہ تعالی سبب کا محتاج نہیں، سبب کے محتاج بندے ہیں۔ پھر اسی طرح بغیر دوا کے آنکھوں کو شفا دینے والا۔ یعقوب علیہ السلام کی بینائی جب جاتی رہی یوسف علیہ السلام کے غم میں رو رو کر، تو اس پر اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی بینائی لوٹانے کا ایک سبب پیدا کیا، اور یوسف علیہ السلام کا قمیص جب ان کو ملا اور ان کی آنکھوں پر ڈالا گیا تو بالکل وہ درست ہو گئے۔ یہاں بھی کوئی دوا نہیں ڈالی گئی تھی ان کی آنکھوں میں، اللہ تعالی نے اپنی رحمت سے ان کو شفا عطا کی۔ اذهبوا بقمیصی هذا فألقوه على وجه ابی یأتی بصیرا وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، یہ میری قمیص لے جاؤ اور اسے میرے والد کے چہرے پر ڈال دینا اور وہ بینا ہو جائیں گے، دیکھنے لگیں گے۔
और उन्हें लेकर तुम सब अहलो अयाल समेत मेरे यहाँ आ जाओ, यानी सब यहीं पर शिफ्ट हो जाओ। अब फिर क्या हुआ, फलम्मा अंजा अल-बशीर अल्काहु अला वजहिही फरतद बसीरा قال الم اقول لكم اني اعلم من الله ما لا تعلمون। तो जब खुशखबरी लाने वाला आ गया और उसने कमीज याकूब अलैहिस्सलाम के चेहरे पर डाली तो वो फौरन बीना हो गए, उनकी आंखें देखने लग गईं और कहने लग गए, मैंने तुमसे कहा ना था कि मैं अल्लाह से वो कुछ जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। तो यहाँ अब आप देखिए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के कमीज के भेजने से अल्लाह सुभान व तआला का हुक्म था वो भी, लेकिन दवा नहीं थी कोई, दवा के बगैर शिफा हुई। इसी तरह हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के दिन फरमाया कि कल मैं झंडा ऐसे शख्स को दूंगा जिसके हाथ पर फतह होगी और वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत रखता है और जिससे अल्लाह और उसका रसूल भी मोहब्बत करते हैं। रात भर सब सहाबा के जहन में यही ख्याल रहा कि देखे झंडा किसको मिलता है। जब सुबह हुई तो हर शख्स उम्मीदवार था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया कि अली कहाँ है। अर्ज किया गया कि उनकी आंखों में दर्द हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मुबारक लुआब दहन उनकी आंखों में लगा दिया और उनके लिए दुआ की और उससे उन्हें सेहत हो गई, किसी भी किस्म की कोई तकलीफ बाकी ना रही। तो यहां देखते हैं कि सिर्फ दुआ से और लुआब दहन लगाने से शिफा मिल गई। तो हकीकत में बात यह है कि शिफा अल्लाह के हाथ में है और वो बगैर दवा के भी शिफा अता कर सकता है। इसलिए अगर किसी शख्स को बीमारी से शिफा हो किसी खास दवा के मसलन खाने से, तो भी उसके जहन में हमेशा ये होना चाहिए कि शिफा अल्लाह ने दी है, उस दवा ने नहीं दी या डॉक्टर ने नहीं दी। इसकी मिसाल तो ऐसे ही है कि जैसे कोई शख्स अगर एक गिलास में पानी पिए और वो कहे कि मुझे गिलास ने पानी पिलाया, तो गिलास ने तो पानी नहीं पिलाया, गिलास तो एक जरिया है, एक सबब है, पानी पिलाने वाला तो कोई और था। तो इसी तरह जिंदगी में इंसान को जो भी नेमतें मिलती हैं वो किसी सबब से मिलती हैं, लेकिन उस सबब का पैदा करने वाला भी अल्लाह ही होता है। इसलिए हमेशा शिफा मिलने पर अल्लाह की तारीफ ज्यादा करनी चाहिए और अल्लाह का नाम बुलंद करना चाहिए और बाकी सब असबाब के मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। फिर इसी तरह बगैर दवा के एक मौके पर जहर का असर खत्म हो गया। अबू सईद कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद सहाबा अरब के एक कबीले के पास से गुजरे, कबीले वालों ने उनकी ज़ियाफ़त नहीं की। कुछ देर बाद उस कबीले के सरदार को बिच्छू ने काट लिया। अब कबीले वालों ने इन सहाबा से कहा कि क्या आपके पास कोई दवा या कोई इलाज, कोई दम वगैरह है? सहाबा ने कहा कि तुम लोगों ने हमें मेहमान नहीं बनाया, अब हम उस वक्त तक दम नहीं करेंगे जब तक तुम हमारे लिए इसकी मजदूरी ना मुकर्रर करो। चनाचे उन लोगों ने चंद बकरियां देनी मंजूर कर ली। तो फिर अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उम्मुल कुरान यानी सूरत फातिहा पढ़ी, वो पढ़ने लग गए और सूरत फातिहा पढ़ते रहे और अपना लुआब भी उस जगह पर डालने लगे जहां बिच्छू ने काटा था। उससे वो शख्स तंदुरुस्त हो गया। चनाचे कबीले वाले बकरियां लेकर आए, लेकिन सहाबा ने कहा कि जब तक हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना पूछ लें ये बकरियां नहीं ले सकते, क्योंकि पता नहीं लेना जायज भी है या नहीं। फिर जब आपसे पूछा तो आप मुस्कुरा दिए और फरमाया तुम्हें कैसे मालूम हो गया था कि सूरत फातिहा से दम भी किया जा सकता है, इन बकरियों को ले लो और इसमें मेरा हिस्सा भी लगाओ। यानी आप उनसे मुस्कुरा के ये कहने लगे। तो इससे ये पता चलता है कि कुरान मजीद शिफा है और कुरान मजीद में सूरत फातिहा का नाम भी शिफा है, क्योंकि इसमें इंसान अल्लाह ताला से दुआ मांग रहा होता है, मदद मांग रहा होता है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि सिर्फ तेरी हम इबादत करते, सिर्फ तुझसे हम मदद चाहते हैं, तू हमें सीधा रास्ता दिखा, यानी इस बीमारी में हमें क्या करना चाहिए हमारी रहनुमाई फरमा और तू हमारी मदद कर दे। और जब अल्लाह की मदद आ जाए तो इंसान के लिए हर मुश्किल आसान हो जाती है। फिर इसी तरह बगैर दवा के जले हुए मरीज को भी तंदुरुस्त किया गया।
मोहम्मद बिन हातिब की वालिदा उम्म जमील कहती हैं कि एक मर्तबा मैं तुम्हें सरजमीन हबशा से लेकर आ रही थी, जब मैं मदीना मुनव्वरा से एक या दो रातों के फासले पर रह गई तो मैंने तुम्हारे लिए खाना पकाना शुरू किया। इसी दौरान लकड़ियां खत्म हो गईं, तो मैं लकड़ियों की तलाश में निकली और तुम हांडी के पास गए, छोटे बच्चे होंगे, और वो उलट कर तुम्हारे बाजू पर गिर गई। मैं तुम्हें लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, ये मोहम्मद बिन हातिब हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे मुंह में अपना लुआब दहन डाला और तुम्हारे सर पर हाथ फेरा और तुम्हारे लिए दुआ की और तुम्हारे हाथ पर अपना लुआब दहन डालते जा रहे थे, जले हुए हिस्से पर आप अपना लुआब डाल रहे थे और कहते जा रहे थे, अज़हिबिल बअस रब्बन नास वश्फि अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउका शिफा अल्ला युगादिरु सक्मा, ऐ लोगों के रब इस तकलीफ को दूर कर दे और शिफा अता फरमा, क्योंकि तू ही शिफा अता फरमाने वाला है, तेरे अलावा किसी को शिफा नहीं, ऐसी शिफा अता फरमा जो बीमारी का नामो निशान भी न छोड़े। कहते हैं कि मैं तुम्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से लेकर उठने न पाई थी कि तुम्हारा हाथ ठीक हो गया। तो ये भी एक मिरेकल था, जब अल्लाह ताला शिफा देना चाहे तो वो उसके लिए कुछ भी देर नहीं लगती। फिर इसी तरह किसी भी किस्म की शदीद तकलीफ अगर इंसान को हो रही हो तो उस पर भी हमें दुआएं सिखाई गई हैं। उस्मान बिन अबिल आस कहते हैं कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए, वो कहते हैं मुझे इतनी शदीद तकलीफ थी, करीब था कि वो मुझे हलाक कर देती, यानी मैं खत्म हो जाता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, अपने दर्द वाली जगह पर अपना दाया हाथ रखो और सात मर्तबा कहो, अऊज़ु बिइज्ज़तिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहादिरु, अल्लाह के नाम के साथ मैं पनाह लेता हूँ अल्लाह की इज्जत की और उसकी कुदरत की, यानी उसकी इज्जत और कुदरत की पनाह लेता हूँ इस शर से जो मैं महसूस कर रहा हूँ, यानी इस तकलीफ से और जिससे मैं खौफ महसूस करता हूँ। तो उस्मान कहते हैं कि जब मैंने ये पढ़ा तो अल्लाह ने मुझे शिफा दे दी। इसमें बात यही है कि इंसान को यकीन होना चाहिए कि मैं इस वक्त अल्लाह सुभान व तआला, जिसके पास सारी ताकत है, सारे खजानों का वो मालिक है, उससे मांग रहा हूं और वो देने पर और इस तकलीफ के दूर करने पर कादिर है। तो जितने यकीन के साथ इंसान अल्लाह ताला को पुकारेगा उतनी जल्दी उसकी मुश्किल आसान होगी। लिहाजा यहाँ पर दो खास बातें जो है, अऊज़ु बिइज्ज़ति अल्लाह व कुदरती, मैं अल्लाह की इज्जत अल्लाह की कुदरत व कुदरती यानी उसकी कुदरत और ताकत की पनाह लेता हूँ। अल्लाह ताला की शान सबसे बुलंद है और अल्लाह की कुदरत सबसे बड़ी है, इसलिए मैं किसी इंसान पर भरोसा नहीं कर रहा, अल्लाह पर भरोसा कर रहा हूँ। तो जब इंसान अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसकी सुनता है और उसकी तकलीफ दूर भी कर देता है। फिर इसी तरह बगैर दवा के हम देखते हैं कि बाज़ औक़ात जख्म ठीक हुए, बाज़ औक़ात जुनून का असर खत्म हुआ। खारजा बिन सल तमीमी अपने चचा से रिवायत करते हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, जब वापस जाने लगे तो हम एक कौम के पास से गुजरे जिनके यहाँ एक मजनून आदमी था जिसको उन्होंने जंजीरों में बांधा हुआ था। तो उसके अहले खाना कहने लगे कि हमें मालूम हुआ कि तुम्हारा ये साथी कोई खैर लेकर आया है, क्या इसके पास कोई ऐसी चीज है कि जिससे ये इसका इलाज कर सके? वो कहते हैं कि मैंने सूरत फातिहा पढ़कर दम किया और वो ठीक हो गया। फिर इसी तरह मुर्रा कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तीन चीजें ऐसी देखी जो मुझसे पहले किसी ने नहीं देखी। मैं उनके साथ मक्का के रास्ते में था कि आपका गुजर एक औरत के पास से हुआ, उसके साथ उसका बेटा था जिसको जुनूनी कैफियत तारी थी। मैंने इतनी सख्त दीवानगी पहले किसी में नहीं देखी थी, बिल्कुल पागल हो गया था बच्चा। वो औरत कहने लगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बेटे की हालत आप देख रहे हैं, अब क्या किया जाए? आपने फरमाया, अगर तुम चाहती हो तो मैं इसके लिए दुआ कर देता हूँ। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए दुआ फरमाई और चल दिए। वापसी पर आपका गुजर उसी बच्चे के पास से हुआ और वो दूसरे बच्चों के साथ अच्छा भला खेल रहा था, यानी उसकी तकलीफ दूर हो गई। उसकी माँ ने आपके लिए 6 मेंढे तैयार रखे थे, उसने 2 मेंढे आपको हदिया कर दिए और कहा कि इसे दोबारा जुनून वाली बीमारी नहीं लगी, यानी उसके बाद कभी भी इसको ये मर्ज नहीं हुआ।
پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر چیز جانتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں سوائے کافر و فاسق جنوں اور انسانوں کے، یعنی ہر چیز کو پتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور ظاہر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص تائید بھی حاصل ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو ان باتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے کلام میں برکت ہے، شفا ہے، اور یقین کے ساتھ اس کو پڑھنے سے شفا نصیب ہوتی ہے، اور صرف دعا کے ذریعے بھی بیماری دور ہو سکتی ہے دوا کے بغیر. اس کا مطلب کہ دوا کرنی نہیں چاہیے، دوا کا حکم بھی اللہ ہی نے دیا ہے، لیکن دعا میں بہت پاور ہے. جدید تحقیقات کے مطابق بھی کچھ ایسے پیشنٹس کا انتخاب کیا گیا کہ جن کو صرف دوائی دی گئی اور دعا نہ کی گئی، اور کچھ ایسے کہ جن کو دعا اور دوا دونوں دی گئی. تو تحقیقات سے یہ بات سامنے آئی کہ جن مریضوں کو دعا اور دوا دونوں دی گئی وہ جلد صحت یاب ہوئے بنسبت ان مریضوں کے جنہیں صرف دوا دی گئی. تو اس لیے ہمیں اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ دعا بھی مرض کا علاج ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا اس مصیبت میں بھی فائدہ دیتی ہے جو اتر چکی ہو، یعنی جیسے بیماری آ چکی ہو، اور ان مصیبتوں میں بھی فائدہ دیتی ہے جو ابھی نہ اتری ہوں. پھر اسی طرح صدقہ و خیرات کرنا بھی بیماریوں کا علاج ہے. حسن بصری سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے مریضوں کا علاج صدقے کے ذریعے کرو، اور خصوصاً جان کا صدقہ جو ہے وہ اس معاملے میں بہت فائدہ مند ہوتا ہے. پھر اسباب کے ذریعے شفا، اس کی بھی بہت سی مثالیں ملتی ہیں، اور اس کا ہمیں حکم بھی دیا گیا ہے کہ جب کوئی بیماری ہو تو اس کو ٹھیک کرنے کا طریقہ اختیار کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری ایسی نہیں اتاری جس کے لیے شفا نہ اتاری ہو. اب جس کو معلوم ہے سو معلوم ہے، جسے نہیں معلوم نہیں معلوم، کیونکہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک چیز پیدا کی تو اس کے توڑ کے طور پر دوسری چیز بھی پیدا کی ہے. اسباب کا پیدا کرنے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے. حضرت انس کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ عز و جل نے جب بیماری کو پیدا کیا تو اس کا علاج بھی پیدا کیا، اس لیے علاج کیا کرو. یعنی کوئی بیماری ایسی نہیں جس کا علاج نہ ہو. اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ انسان کو کسی بھی قسم کی بیماری میں مایوس نہیں ہونا چاہیے، کوشش جاری رکھنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے کوئی بیماری ایسی نہیں بنائی جس کی شفا نہ اتاری ہو. اسامہ بن شریک کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا تو دیکھا کہ آپ کے صحابہ آپ کی مجلس میں ایسے بیٹھے تھے گویا ان کے سروں پہ پرندے ہوں، یعنی بالکل با ادب اور پرسکون. چنانچہ میں نے سلام کیا اور بیٹھ گیا. ادھر ادھر سے بدوی لوگ آئے، دیہاتی وغیرہ، اور انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، کیا ہم علاج کر لیا کریں، یعنی بیماری کا؟ آپ نے فرمایا، دوا کیا کرو، بلا شبہ اللہ عز و جل نے کوئی بیماری پیدا نہیں کی مگر یہ کہ اس کی دوا بھی پیدا کی ہے سوائے ایک بیماری کے، اور وہ ہے بڑھاپا. اس کو دوائیوں سے ٹھیک نہیں کیا جا سکتا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج کروانے کا حکم بھی دیا. آپ نے فرمایا، اللہ کے بندو علاج کیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری ایسی نہیں رکھی جس کا علاج نہ رکھا ہو سوائے موت اور بڑھاپے کے. لیکن یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ اسباب محض ایک آلہ ہے، مسبب الاسباب اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب اس سبب کے اندر تاثیر پیدا کرتے ہیں تو وہ فائدہ دیتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی شفا ہوتی ہے. جابر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بیماری کے لیے دوا ہے. جب کسی مریض کو صحیح طریقے پر بیماری کی دوا پہنچتی ہے تو اللہ عز و جل کے حکم سے وہ درست ہو جاتا ہے. اور اگر کوئی یہ کہے کہ مجھے ڈاکٹر نے ٹھیک کر دیا ہے یا فلاں دوا نے ٹھیک کر دیا، تو یہ ایک طرح سے شرکیہ جملے بھی بن جاتے ہیں، اس سے پرہیز کرنا چاہیے. پھر اسی طرح علاج کروانا تقدیر کا حصہ ہے، کیونکہ علاج کبھی فائدہ دیتا ہے کبھی نہیں دیتا. تو اگر اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھا کہ وہ فائدہ دے گا تو اس سے انشاءاللہ فائدہ ہوگا، اس لیے علاج کرواتے رہنا چاہیے. پھر اسی طرح
रूहानी अमराज यानी जिस्मानी अमराज के अलावा रूहानी अमराज की भी शफा अल्लाह के हाथ में है। रूहानी अमराज से मुराद दिलों की बीमारियां हैं, जैसे हसद, बोझ, कुढ़न, डिप्रेशन, दुख, तकलीफ में हर वक्त रहना, गम में रहना। ये सारी चीजें अल्लाह के इज़्ज़त से ठीक हो जाती हैं अगर इंसान इनका भी इलाज करे। लेकिन इनका इलाज किस चीज में है? अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहन नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम वशिफ़ाउन लिमा फिस्सुदूर वहुदन व रहमतुन लिलमुमिनीन। लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत आ चुकी है, ये दिलों के अमराज की शिफा है, यानी कुरान मजीद, अल्लाह का कलाम, और मोमिनों के लिए हिदायत और रहमत है। तो इससे ये पता चलता है कि दिलों की बीमारियों का इलाज कुरान है, रब का कुर्ब है, रब से दुआ करना है, अल्लाह का जिक्र करना है। अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, सुनो अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान और सुकून मिलता है। और कुरान मजीद और नमाज अल्लाह का बेहतरीन जिक्र है, दुखों और गमों से शिफा देने वाली चीजें। और जहां तक जिक्र का ताल्लुक है, तो हम देखते हैं कि यूनुस अलैहिस्सलाम जब नाराज होकर अपनी कौम को छोड़कर चले गए और फिर वो मछली के पेट में चले गए, तो वहां उन्होंने अल्लाह सुबहान तआला को जिस तरह पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, तो अल्लाह सुबहान तआला ने उनको निजात दी। फरमाया, वनज्जैनाहु मिनल गम वकज़ालिक नुंजिल मुमिनीन, हमने उनको गम से निजात दी। यानी उस वक्त वो किस बीमारी में थे, वो जिस्मानी तौर पर भी थक गए लेकिन रूहानी तकलीफ में थे, शदीद तकलीफ में। पहले गुस्से में थे, फिर उसके बाद गम में आ गए और एक तरह से अंधेरों में थे। तो डिप्रेशन के जो अंधेरे हैं, उनका इलाज भी अल्लाह के जिक्र में ही है। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, कज़ालिक नुंजिल मोमिनीन, बाकी मोमिनों को भी हम ऐसे ही निजात देते हैं, यानी जिस तरह यूनुस अलैहिस्सलाम को हमने उस तकलीफ से निजात दी थी। अब जब इंसान अल्लाह सुभान व तआला को अशाफी मान लेता है कि वही शिफा देता है और इस पर उसका पूरा यकीन और पूरा अकीदा हो कामिल हो जाता है, तो फिर उसके बाद इंसान की अमली जिंदगी में तब्दीली आती है। और सबसे पहले वो किसी भी बीमारी में, ख्वाब वो उसकी अपनी जात में हो या कहीं बाहर किसी और में हो, उसका ध्यान फौरन अल्लाह की तरफ जाता है कि इसका इलाज अल्लाह के पास है, अल्लाह सुबहान तआला ही इसको शिफा दे सकता है। लिहाजा वो फौरन अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है। तो अल्लाह ताला को शाफी मानने का मतलब यह है कि हम हर बीमारी में सबसे पहले अल्लाह की तरफ रुजू करें। दूसरी बात यह है कि किताबुल्लाह से भी इलाज करें। मसलन डॉक्टर के पास जाना, दवाइयां खाना मुख्तलिफ तरह की, वो भी ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ दुआ और जिक्र से काम लें, किताबुल्लाह से इलाज। क्योंकि अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, वनुनज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफा, कि हम कुरान के जरिए से वो चीज नाजिल करते हैं जो शिफा है। इससे सच्ची बात किसकी हो सकती है? लिहाजा कुरान के जरिए इलाज। हज़रत आयशा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा उनके पास तशरीफ लाए तो देखा कि एक औरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दम कर रही है। आपने फरमाया, किताबुल्लाह से इसका इलाज करो, यानी इस पर कुरान पढ़ो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, सूरतुल बकरा पढ़ा करो, क्योंकि इसका पढ़ना बायस बरकत है, इसको छोड़ देना बायस हसरत है, और इसके पढ़ने वाले पर जादूगर कुदरत नहीं पा सकते, यानी इसके पढ़ने वाले पर जादूगर काबू नहीं पा सकते। यानी जो शख्स सूरतुल बकरा पढ़ता है उस पर किसी का जादू असर नहीं करता। फिर इसी तरह सूरतुल फातिहा से इलाज। अबू सईद खुदरी कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद सहाबा एक कबीले के पास से गुजरे जिसके कबीले के सरदार को बिच्छू ने काट लिया था, तो उस पर जब सूरत फातिहा पढ़ी गई तो वो सेहत याब हो गए। फिर इसी तरह मुवज्जतैन से इलाज, यानी कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़कर इलाज करना। अबू सईद खुदरी से ही रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नों और इंसानों की नजर बद से
پناہ لینے کے لیے ان صورتوں کو لازم پکڑ لیا. اس سے پہلے آپ ویسے پناہ مانگتے تھے, جب یہ صورتیں نازل ہوئی تو باقی چیزوں کو چھوڑ دیا اور ان صورتوں کو پڑھا کرتے تھے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اور دوسری صورت قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. تو اس میں جنوں اور انسانوں کے وسوسوں اور شر اور جادو اور گروہ پہ پھونکنے والیوں کے شر, ہر طرح کے شر سے محفوظ کر دیا گیا ہے. اس لیے انسان کو صبح اور شام تین تین دفعہ اس کو پڑھنا چاہیے, نمازوں کے بعد بھی ان کو پڑھنا چاہیے. پھر اسی طرح معاذ بن عبداللہ بن خبیب اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ ہم ایک بارش والی سخت اندھیری رات میں نکلے جبکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہے تھے تاکہ وہ ہمیں نماز پڑھائیں. چنانچہ ہم نے آپ کو پا لیا, ڈھونڈ لیا. آپ نے فرمایا کہو, تو میں کچھ نہ بولا. میں نے آپ نے فرمایا بولو, تو میں نے ہی بولا. آپ نے فرمایا کچھ بولو, تو میں کچھ نہ بولا. آپ نے فرمایا بولو. میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کہوں؟ آپ نے فرمایا قل ہو اللہ احد اور موبزتین پڑھو, صبح اور شام تین تین بار یہ کہہ لو تو ہر چیز سے تمہاری کفایت ہو جائے گی, ہر طرح کے شر سے تم محفوظ ہو جاؤ گے. جسمانی اور روحانی بیماریوں کے علاوہ تھکاوٹ کا علاج بھی اللہ کے ذکر میں ہے. بعض وقت انسان دن بھر کام کاج کر کے بہت تھک جاتا ہے. اسی طرح کی ایک مثال ہمیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بھی ملتی ہے. ان کو چکی پیسنے سے, بچوں کی دیکھ بھال کرنے سے اور دن بھر کام کاج کرنے سے بہت تکلیف ہو جاتی تھی, تھک جاتی تھی. تو ایک مرتبہ کچھ قیدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو وہ بھی ایک خادم کی درخواست لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں تھے. تو انہوں نے اس کا ذکر حضرت عائشہ سے کیا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو حضرت عائشہ نے آپ کے سامنے اس بات کا ذکر کیا. حضرت فاطمہ کہتی ہیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے جب ہم بستروں پر لیٹ چکے تھے, رات دیر ہو گئی تھی, تو ہم آپ کے استقبال میں اٹھنے لگے. تو آپ نے فرمایا تم دونوں اپنی جگہ پر رہو. پھر آپ ہم دونوں کے درمیان میں بیٹھ گئے. حضرت علی کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے قدموں کی ٹھنڈک اپنے سینے پر پائی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کچھ تم لوگوں نے مانگا ہے میں تمہیں اس سے بہتر بات کیوں نہ بتاؤں, یعنی غلام سے قیدی سے زیادہ بہتر چیز میں تمہیں دیتا ہوں. جب تم دونوں اپنے بستر پر لیٹ جاؤ تو اللہ اکبر 34 بار, الحمدللہ 33 بار اور سبحان اللہ 33 بار, یعنی 33 اور اللہ اکبر 34 ٹائمز پڑھو. یہ عمل بہتر ہے اس سے جو تم دونوں نے مانگا ہے, یعنی تمہیں دن بھر کی تکلیف اور مشقت سے نجات ہو جائے گی. پھر اسی طرح ڈر اور خوف ختم کرنے کا نسخہ بھی یہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات سے خوف کھائے کہ وہ اسے پریشان کرے گی, یا مال کے ساتھ بخل کرے کہ وہ خرچ ہو جائے گا تو دے نہ پائے, یا دشمن کے سامنے بزدلی کرے کہ وہ اسے قتل کر دے گا, یعنی کسی بھی قسم کا خوف اور گھبراہٹ, یہ تو مثال کے طور پر چیزیں بتائی گئی, تو وہ اس قول کی کثرت کر دے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ و بحمدہ, کثرت سے اس کو پڑھنا شروع کر دے. کیونکہ یہ اللہ کے نزدیک سونے کا پہاڑ اللہ عز و جل کے راستے میں خرچ کرنے سے زیادہ محبوب ہے. یعنی اگر کوئی شخص ایک پہاڑ بھر سونا صدقہ کر دے تو اس سے زیادہ اللہ کو پیارا ہے کہ کوئی شخص ان الفاظ سے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے, تسبیح کرے. ویسے بھی ذکر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے انسان کو ایک مضبوط قلعہ فراہم کر دیتا ہے جس میں آ کر انسان ہر طرح کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح انسان کے جسم پر, ہر جوڑ پر ہر روز صدقہ واجب ہوتا ہے, تو جب انسان تسبیحات پڑھتا ہے تو یہ صدقہ ادا ہو جاتا ہے. اسی طرح چاشت کے دو نفل جو ہیں وہ تمام جوڑوں کا صدقہ ہو جاتے ہیں. پھر زہریلے جانور کے ڈنک مارنے پر دم کرنا
और उस पर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल या अय्युहल काफिरून, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास जो है ये सिखाई है। फिर इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पीछे तिब का भी एक बहुत बड़ा जखीरा छोड़ा है, तो तिब नबवी के जरिए इलाज करना भी मसनून है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजामा के बारे में तलकीन की है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर तशरीफ ले गए तो फरिश्तों के जिस ग्रोह के पास से भी आपका गुजर हुआ, उन्होंने आपको यही मशवरा दिया कि आप अपनी उम्मत को हिजामा कराने के लिए कहें। अगर तुम्हारी दवाओं में किसी में भलाई है तो पचना लगवाने या शहद पीने और आग से दागने में, ये तीन चीजें से फायदा होता है अगर वो मर्ज के मुताबिक हो, यानी करने वाला उसको समझ जाए। और मैं आग से दागने को पसंद नहीं करता। फिर इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निहार मोसिंगी लगवाना बेहतर है और इसमें शिफा है और बरकत है। ये अकल बढ़ाता है, हाफसा तेज करता है। अल्लाह बरकत दे, जुमेरात को सेंगी लगवाया करो, बुध जुमा हफ्ता और इतवार के रोज पचने मत लगवाया करो, और पीर और मंगल को सेंगी लगवाया करो, इसलिए कि इसी दिन अल्लाह ताला ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी से शिफा अता फरमाई और बुध के रोज उनको आजमाइश में मुबतला किया था, और कोढ़पन और फुलबहरी भी बुध वाले दिन या रात को जाहिर होती है। यानी ये सारी मालूमात भी हमें सुन्नत से मिलती है। फिर इसी तरह कलौंजी का इस्तेमाल, आपने फरमाया कि मौत के अलावा कलौंजी में हर चीज की शिफा है, और उस पर उसके तेल पर दम वगैरह भी किया जा सकता है जिससे उसकी अफादियत और बढ़ जाती है। शहद के बारे में तो खुद कुरान मजीद में बताया गया है कि उसमें लोगों के लिए शिफा है। यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबु मुख्तलिफुन अल्वानुहु फीही शिफाउन लिन्नास। इसी तरह आब जमजम बायस शिफा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमजम का पानी उस मकसद के लिए जिसके लिए पिया जाए, नहीं अगर कोई शिफा की गर्ज से उसको पीता है तो उसे शिफा नसीब होगी। आपने फरमाया, रूए जमीन पर सबसे बेहतरीन पानी जमजम है, ये भूखे के लिए खाना और बीमार के लिए शिफा है। फिर इसी तरह आम पानी से भी इलाज किया जा सकता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी को बुखार हो जाए तो 3 रात सहरी के वक्त उस पर ठंडा पानी बढ़ाया जाए, अर्ली मॉर्निंग। तो इससे भी पता चलता है कि अर्ली मॉर्निंग का नहाना जो है वो भी बायस शिफा है। फिर जैतून का तेल, आपने फरमाया, जैतून खाओ और उसको लगाओ, बेशक वो मुबारक दरख्त से है। फिर बेरी के पत्तों से इलाज, खासतौर पर जादू वगैरह का। फिर जंगली बकरी के गोश्त में शिफा है। फिर उद हिंदी में शिफा है। फिर बीमार के लिए और मैयत के सोगवारों के लिए आप तलबीना पकाने का हुक्म देते थे। हजरत आयशा बीमार और मैयत के सोगवारों के लिए तलबीना पकाने का हुक्म देती थी और फरमाती थी कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि तलबीना मरीज के दिल को सुकून पहुंचाता है और गम दूर करता है। फिर इसी तरह मेहंदी, मेहंदी भी जख्म को ठीक करती है, लेकिन गैर शरई तरीकों से परहेज करना चाहिए। अल्लाह सुबहान तआला के अलावा किसी और जिन या शैतान से मदद मांगना और उस किस्म का कोई इलाज करना वो दुरुस्त नहीं, क्योंकि शिर्क जो है वो इंसान के सारे आमाल को बर्बाद कर देता है। हराम मदवियात से बचना चाहिए, क्योंकि हराम में शिफा नहीं, हराम तो खुद बीमारी है। फिर इसी तरह जो शख्स ये चाहता है कि उसकी परेशानी दूर हो, उसे दूसरों की परेशानियां दूर करनी चाहिए, लोगों की मदद करनी चाहिए, सदका खैरात करना चाहिए, दुआ मांगना चाहिए, तौबा इस्तगफार करना चाहिए, मखलूक पर एहसान करना चाहिए, मुसीबत ज़दा और हाजत मंद की मदद करनी चाहिए, क्योंकि जो बंदों की मदद करता है अल्लाह ताला उसकी मदद में होता है, जो किसी की परेशानी दूर करता है अल्लाह ताला उसकी परेशानियां दूर करता है। और फिर अल्लाह के इन नामों से दुआ भी करनी चाहिए, अदहिबिल बा रब्बन नास अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउका इश्फ शिफा अल्ला युगादिरु सक्मा। अल्लाह ताला हम सबको جسمانی اور روحانی امراض سے شفا عطا فرمائے۔ طاهر يا الله انت الحسيب يا الله انت الشافي يا الله انت المبين يا الله انت الوكيل يا الله انت القيوم يا الله انت المتين يا الله انت السبوح يا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله। Yeah.
इंशाल्लाह अल्लाह सुभान व तआला के नाम अश्शहीद पर बात करेंगे। अश्शहीद का लफ्ज शहादत से है, गवाही देना। अल्लाह सुभान व तआला हर चीज पर खुद गवाह है। वो ऐसा हाजिर है जो सब कुछ देखता, सुनता और जानता है। वो बंदों के आमाल से बखूबी वाकिफ है। अल्लाह सुभान व तआला अल अलीम भी है, जो जाहिर और बातिन को देखता है। वो अल खबीर है, जो बातिन के असरार को जानता है। और वो अशहीद है, जो इंसान के जाहिरी आमाल से बखूबी वाकिफ है। और न सिर्फ ये कि इंसान के आमाल से, बल्कि इस कायनात की कोई भी चीज उससे छुपी हुई नहीं। आलिमुल गैब व शहादा, वो गैब और हाजिर सब का जानने वाला है। हर चीज का उसने पूरी तरह अपने इल्म के साथ इहाता कर रखा है। और बंदों के आमाल को खास तौर पर देखने वाला और उन पर गवाह, ताकि कयामत के दिन उन्हें उनके आमाल की जजा दे सके, जिसमें पूरी तरह अदल हो, क्योंकि वो वैसे भी किसी पर जुल्म करने वाला नहीं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अवलम यकफी बिरब्बिका अन्नहु अला कुल्ली शयइन शहीद, क्या तेरे रब के लिए काफी नहीं कि वो हर चीज पर खुद खूब गवाह है। या देने की जरूरत नहीं, इसके बावजूद उसने अपनी गवाहियों के अलावा दूसरी चीजों को भी गवाह बनाया है। तो आइए देखते हैं कि कुरान मजीद में अल्लाह सुभान व तआला की सिफत का किस तरह जिक्र हुआ है। अल्लाह सुभान व तआला अपनी मखलूक का मुशाहिदा करने वाला है और वो खुद अर्श पर मुस्तवी है। अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह सुभान व तआला अपने आसमान की बादशाही में कहता है कि मेरे बंदे ने मेरे लिए मेरे बंदे से मुलाकात की और मुझ पर उसकी मेहमान नवाजी करना लाजिम है, और मैं उसके लिए जन्नत से कम सवाब पर राजी नहीं होता। यानी अल्लाह सुभान व तआला की खातिर जब कोई शख्स अपने घर से निकलने का इरादा भी करता है या कदम उठाता है, तो उसकी एक एक मूवमेंट अल्लाह सुभान व तआला की नजर में होती है, और जिस मकसद के लिए इंसान निकलता है वो उसको भी जानता होता है। और जब कोई अच्छे मकसद के लिए घर से निकलता है तो उसके लिए खुशखबरी भी देता है। फिर ये है कि अल्लाह सुभान व तआला से बढ़कर कोई गवाह नहीं। फरमाया, कुल अय्यु शैइन अकबरु शहादतन قل الله شهيد بيني وبينكم, आप इनसे पूछिए कि सबसे बढ़कर सच्ची गवाही किसकी है। आप कहिए, अल्लाह की, जो मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह है। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब है कि जो कुछ आप कर रहे हैं वो भी आपके दुश्मन कर रहे हैं आपके साथ, और जो मुनकिरीन कर रहे हैं वो भी अल्लाह सुभान व तआला के सामने है, और अल्लाह ताला खुद इस पर अच्छी तरह गवाह है। लोग आपकी नबूवत और रिसालत को झुटला रहे थे, वो भी अल्लाह सुभान व तआला के सामने था उनका झुटलाना, और आपके नबी होने पर अल्लाह की गवाही काफी थी। फिर अल्लाह सुभान व तआला हर चीज पर किस तरह गवाह है। सूरत अल बुरूज में फरमाया, अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्ली शैइन शहीद, वो के आसमानों और जमीन की बादशाही सिर्फ उसी की है, और अल्लाह हर चीज पर गवाह है, और वो अकेला ही गवाह काफी है। लाकिन अल्लाहु यशहदु बिमा अंजल इलैका अंजलहु बिइल्मिही वल मलाइकतु यशहदून व कफा बिल्लाहि शहीदा, बल्कि अल्लाह तो ये गवाही देता है कि उसने जो कुछ आपकी तरफ उतारा है अपने इल्म की बिना पर उतारा है, और फरिश्ते भी यही गवाही देते हैं, अगरचे अल्लाह की गवाही बहुत काफी है। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो झूठे इल्जाम लगाए जा रहे थे कि आप साहिर हैं, शायर हैं, मजनून हैं, और आप अल्लाह के रसूल नहीं हैं, तो इस पर अल्लाह सुभान व तआला ने आपको तसल्ली दी कि आपके लिए अल्लाह ताला का गवाह होना काफी है। और इसके अलावा फरिश्ते भी आपके हक में गवाही देते हैं, इसलिए आप लोगों की बातों पर परेशान ना हो। और इसमें हम सबके सीखने की बात यह है कि
कि अगर जिंदगी में कभी कोई ऐसा मरहला आए, कोई ऐसा मौका हो कि दूसरे लोग आपके बारे में गलत फहमी का शिकार हो, आप पर झूठे इल्जाम लगा रहे हो और उसके लिए झूठे गवाह भी तैयार कर लें, तो भी फिक्र नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सारे मामलात अल्लाह ताला की तरफ लौटाए जाते हैं और अल्लाह सुभानु ताला के दरबार में कोई शख्स झूठ नहीं बोल सकेगा, किसी की झूठी गवाही फायदा न देगी और अल्लाह सुभानु ताला का खुद गवाह होना ही काफी हो जाएगा। इसलिए इंसान को अपना मामला अपने रब के साथ साफ करने की जरूरत है, क्योंकि अगर वो राजी है तो बाकी तमाम बंदों की नाराजगी कुछ नुकसान इंसान को नहीं दे सकती, और अगर वो नाराज है तो सारी दुनिया की तारीफ भी इंसान के हक में कुछ फायदा मंद नहीं। फिर इसी तरह अल्लाह सुबहान तआला आम बंदों के अमाल तो देखता ही है, लेकिन वो अपने खास बंदों के अमाल पर भी निगरानी करता है। नूह अलैहिस्सलाम जब कश्ती बना रहे थे तो अल्लाह ताला उन पर गवाह था। इसी तरह दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम जो फैसला कर रहे थे एक मुकदमे का, उस पर भी अल्लाह सुभान व तआला खुद गवाह थे, खुद देख रहे थे। फरमाया व दाऊद व सुलेमान इद यहकुमान फिल हर्थ इद नफशत फीह गनम अल कौम व कुन्ना लिहुक्महुम शाहिदीन। और दाऊद और सुलेमान को भी यही नेमत दी थी अलैहिस्सलाम, जब वो एक खेती के बारे में फैसला कर रहे थे जिसमें कुछ लोगों की बकरियां रात चर गई थी, और जब वो फैसला कर रहे थे तो हम उन्हें देख रहे थे, यानी ये फैसला दुरुस्त है या नहीं अल्लाह सुबहानु ताला बराह रास्त खुद वॉच कर रहे थे। फिर अंबिया पर खुद भी गवाह और उनको भी गवाह बनाने वाला है, यानी अल्लाह ताला खुद भी गवाह है और अंबिया भी गवाह है। और इसके बारे में सूरत आल इमरान की आयत हमारे सामने है कि وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ فَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ। और वो वक्त भी याद करो जब अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया से ये अहद लिया कि अगर मैं तुम्हें किताब और हिकमत अता करूं, फिर कोई ऐसा रसूल आए जो इस किताब की तस्दीक करता हो जो तुम्हारे पास है, तो तुम्हें उस पर ईमान लाना होगा और उसकी मदद करना होगी। अल्लाह ताला ने ये हुक्म देकर नबियों से पूछा, क्या तुम इस बात का इकरार करते हो और मेरे इस अहद की जिम्मेदारी कबूल करते हो? उन्होंने जवाब दिया, हम इसका इकरार करते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तो अब तुम इस बात पर गवाह रहो और मैं खुद भी तुम्हारे साथ गवाह हूँ। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा है कि जब वो आएंगे तो उनकी तायीद की जाएगी और जो किताब वो लाएंगे उनकी तस्दीक की जाएगी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि कुरान मजीद में ऐसी मजीद कोई पेशन गोई नहीं की गई और ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का पाबंद किया गया कि आपके बाद कोई रसूल या नबी आए तो उसकी मदद की जाए या उसकी तायिद की जाए। फिर बंदों की बातों पर भी अल्लाह ताला गवाह है, और बंदे सच बोलते हैं या झूठ ये भी बराह रास्त अल्लाह सुबहानु ताला के इल्म में है। मुनाफिकीन के बारे में कुरान मजीद में आता है, इदा जाअकल मुनाफिकून कालू नशहदु इन्नक लरसूलुल्लाह वल्लाहु यालमु इन्नक लरसूलु वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून। जब आपके पास मुनाफिक आते हैं तो कहते हैं कि हम शहादत देते हैं कि यकीनन आप अल्लाह के रसूल हैं, और अल्लाह गवाह है कि आप उसके रसूल हैं, और अल्लाह ये शहादत देता है कि ये मुनाफिक सरासर झूठे हैं। यानी जहां नेक अंबिया और नेक सालह बंदों के अच्छे कामों पर अल्लाह गवाह है, वहां झूठे लोगों के झूठ पर भी अल्लाह सुबहानु ताला खुद गवाह है। यानी अब मुनाफिकीन अपनी जबान से तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल डिक्लेयर कर रहे थे, लेकिन उनके दिलों में आपकी रिसालत का इनकार था, तो अल्लाह सुबहानु ताला ने बराह रास्त इल्म की बिना पर उनको झुटला दिया कि तुम झूठ बोल रहे हो और तुम्हारा ये ईमान काबिल कबूल नहीं। और इस बात से इंसान को डरना चाहिए कि अल्लाह सुबहानु ताला
چونکہ ظاہر اور باطن دونوں کو جانتا ہے، اس لیے کوئی چیز اس سے نہیں چھپائی جا سکتی. اور اگر انسان کے دل میں ایمان نہیں اور وہ صرف زبان سے ایک بات کہہ رہا ہے، تو ایسا ایمان قیامت کے دن قابل قبول نہ ہوگا، کیونکہ ایمان دل کے یقین، زبان کے اقرار اور عمل کی تصدیق کا نام ہے. پھر اس کی گواہی دینے والا بھی ہے اللہ سبحانہ وتعالی، فرمایا یوم یبعثہم اللہ جمیعا فینبئہم بما عملوا احصاہ اللہ ورسوہ واللہ علی کل شیء شہید. جس دن اللہ ان سب کو زندہ کرے گا تو انہیں بتا دے گا کہ وہ کیا کچھ کر کے آئے ہیں. اللہ نے اس کا پورا ریکارڈ رکھا ہے، بلکہ وہ خود اسے بھول گئے ہیں، اور اللہ ہر چیز پر گواہ ہے. علی کل شیء شہید، یعنی بندہ اپنے اعمال کے دوران جو نیت کرتا ہے، جو کچھ کہہ کر رہا ہوتا ہے، وہ بندہ کر کے بھول جاتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نہیں بھولتا، اور اللہ سبحانہ وتعالی خود ان چیزوں پر گواہ ہے. اور یہ گواہیاں اس لیے بھی جمع کی جا رہی ہیں تاکہ انسان کو پھر اس کے مطابق ہی صلہ دیا جائے. اسی سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلا فیصلہ جس کے حق میں کیا جائے گا وہ ایک شہید ہوگا، جس کو اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ساری نعمتیں یاد کرائے گا، اور پھر اس سے سوال کرے گا، پوچھے گا کہ میری نعمتوں کو پا کر تم نے کیا کیا. وہ کہے گا کہ اے اللہ، میں نے تیری خوشی کی خاطر بہت کچھ اچھے کام کیے، حتیٰ کہ میں نے اپنی جان بھی دے ڈالی. تو چونکہ اللہ سبحانہ وتعالی اس کے اس عمل پر خود گواہ ہے دنیا میں، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تو نے جھوٹ کہا، تو غلط کہہ رہا ہے، کیونکہ تو نے تو جان اس لیے دی تھی کہ تجھے بہادر کہا جائے، اور وہ دنیا میں کہہ دیا گیا. پھر حکم ہوگا کہ اسے اوندھے منہ جہنم میں گرا دیا جائے. اب یہ فیصلہ جو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ایک شہید کے جہنم میں بھیجے جانے کا، وہ کس بنا پر ہوگا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی براہ راست گواہی، براہ راست علم کی بنا پر. اس وقت اللہ تعالیٰ کسی اور سے نہیں پوچھیں گے کہ اس نے یہ کام کیوں کیا تھا، اور کیا یہ سچ کہہ رہا ہے یا نہیں کہہ رہا. اسی طرح ایک قاری قرآن کو بلایا جائے گا، اور اس سے بھی اللہ تعالیٰ اسی طرح سوال کریں گے، اپنی نعمتیں یاد دلائیں گے. پھر اسے پوچھیں گے کہ تُو نے یہ سب کچھ پا کر کیا کیا؟ کہے گا کہ اللہ، میں نے تیری کتاب پڑھی اور اس پر بہت اس کو یاد کیا، بہت محنت کی. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائیں گے کہ تو نے جھوٹ کہا، یہ سب کچھ تو نے میری رضا کے لیے نہیں کیا، یہ تو نے اس لیے کیا تاکہ لوگ تجھے قاری قرآن کہیں، یعنی لوگوں میں شہرت پانے کے لیے. تو پھر اس کے بارے میں بھی حکم دیا جائے گا کہ اس کو جہنم میں الٹے منہ پھینک دیا جائے، اور اس کے بھی جھوٹ ہونے پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اس کے بھی جھوٹا ہونے پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود گواہ ہے. پھر اسی طرح ایک ایسا شخص جو بہت سخی تھا اور بظاہر بہت مال و دولت خرچ کرتا تھا فی سبیل اللہ، لیکن اس کے بھی خرچ کرنے کا مقصد لوگوں میں شہرت پانا تھا کہ لوگوں کے ہاں وہ سخی مشہور ہو جائے، تو اس کا انجام بھی پہلے دو کی طرح ہوگا. اور یہ انجام کیوں اس طرح؟ کہ اللہ سبحانہ وتعالی براہ راست جانتا تھا، دیکھتا تھا کہ بندے نے یہ کام کس لیے کیے. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی کے گواہ ہونے پر انسان کو ڈرنا چاہیے، کیونکہ لوگوں کے بارے میں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں، نہیں اس کے دیکھنے میں فرق تھا، اس نے پوری بات نہیں سنی، یہ صحیح طرح سمجھا نہیں، لہٰذا یہ گواہ جھوٹا ہے. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کی گواہی کو کون جھٹلا سکتا ہے؟ کون اس کا انکار کر سکتا ہے؟ اس لیے جو کام تنہائی میں انسان کرے اس پر اور زیادہ ڈرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت انسانوں میں سے کوئی گواہ نہیں، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی خود گواہ ہے. پھر اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی بندوں کے اعمال پر گواہی بھی پیش کرے گا، یعنی براہ راست گواہی کے علاوہ اوروں کو بھی گواہ بنائے گا، جس میں خود انسان کے اپنے جسم کے اعضاء ہیں، اس کے ہاتھ پاؤں ہیں، وہ انسان کے خلاف گواہی دیں گے. انس بن مالک کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ مسکرائے. آپ نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ میں کس وجہ سے مسکرایا ہوں، کیوں ہنستا ہوں؟ انس فرماتے ہیں، ہم نے عرض کیا، اللہ اور اس کا رسول بھی بہتر جانتے ہیں. آپ نے فرمایا، میں بندے کی اس بات سے ہنستا ہوں جو وہ اپنے رب سے کرے گا. وہ بندہ عرض کرے گا، اے پروردگار، کیا تو نے مجھے ظلم سے پناہ نہیں دی؟
फिर बंदा कहेगा मैं अपने ऊपर अपनी जात के अलावा किसी की गवाही जायज नहीं समझता, यानी यू तू तो बड़ा मेहरबान रब है लेकिन मैं किसी और की गवाही नहीं चाहता, अब मेरा जिस्म ही मेरे मुतल्लिक गवाही देगा। फिर उस बंदे के मुंह पर मोहर लगा दी जाएगी और उसके आजा को कहा जाएगा कि वो बोले, उसके आजा उसके सारे अमाल बयान करेंगे, हाथ बोलना शुरू कर देंगे, पांव बोलना शुरू कर देंगे, खाल बोलना शुरू कर देगी। फिर अपना बंदा अपने आजा से कहेगा दूर हो जाओ दूर हो जाओ, मैं तुम्हारी तरफ से तो झगड़ा कर रहा था, यानी उसका ख्याल था कि शायद जबान से उससे गवाही ली जाए लेकिन जबान बंद कर दी जाएगी और बाकी जिस्म बोलेगा। ये अल्लाह शहीद ही की कायम करदा गवाही होगी, उसी का निजाम होगा। फिर इसी तरह हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतअद्दिद मौके पर अल्लाह सुबहानु ताला को अपना गवाह ठहराते हैं, खास तौर पर अपने मिशन की तकमील में हज्जतुल वदा के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के एक बड़े मजमे से पूछा कि बताओ क्या मैंने तुम्हें हक पहुंचा दिया, तो उस पर जब उन्होंने कहा कि आपने हक अदा कर दिया और नसीहत और खैरखाही के साथ पैगाम पहुंचा दिया, तो उस पर आपने आसमान की तरफ उंगली उठाकर फरमाया अल्लाहुम्मा अशहद, और 3 बार आपने अपनी उंगली उठाई अल्लाहुम्मा अशहद अल्लाहुम्मा अशहद, ऐ अल्लाह तू गवाह रहना, ऐ अल्लाह तू गवाह रहना, तू देख रहा है कि ये सब मखलूक क्या गवाही दे रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा सहाबा कराम भी अल्लाह सुबहानु तआला को अपने आमाल पर गवाह बनाते थे। अबू साले जो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु के आजाद करदा गुलाम थे, वो रिवायत करते हैं कि मीना में हजरत उस्मान ने खुतबा दिया और उस मौके पर लोगों को कहा कि मैंने इस जगह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि लोगों एक दिन का पहरा अल्लाह के राह में 1000 दिन के पहरे से अफजल है, लिहाजा तुम ये काम खुशी से करो। उस पर जब लोगों ने इस बात को कबूल कर लिया और फिर उन्होंने पूछा कि क्या मैंने पैगाम पहुंचा दिया और लोगों ने कहा जी हाँ, तो आपने फरमाया अल्लाहुम्मा अशहद अल्लाह तू गवाह रहना कि मैंने जिम्मेदारी पूरी कर दी। फिर इसी तरह अल्लाह के बंदों का अल्लाह को ही गवाह बनाना, यानी दूसरे बंदों का। अबू हय्याम तैमी अपने वालिद से नकल करते हैं कि रबी बिन खैसम ने इस तरह वसीयत की थी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये रबी बिन खैसम वसीयत करता है और मैं इस पर अल्लाह को गवाह बनाता हूँ और अल्लाह का गवाह होना काफी है और अपने नेक बंदों को सवाब और बदला देने के लिए भी वो काफी है। मैं अल्लाह के रब होने, इस्लाम की दीन होने और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने पर राजी हूँ। मैं अपने आप को और उस शख्स को जो मेरी फरमाबरदारी करे इस बात का हुक्म देता हूँ कि हम इबादत करने वालों के साथ अल्लाह की इबादत करें और तारीफ करने वालों के साथ उसकी तारीफ करें और मुसलमानों की जमात की खैरखाही करें। जहां तक अल्लाह सुबहानहु तआला की गवाही देने का ताल्लुक है तो उसमें सबसे पहले और अहम तरीन गवाही तौहीद की गवाही है। तौहीद के अलावा अल्लाह सुबहानहु तआला ने अपने रब होने पर भी गवाही दी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं वो इज अखद रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन्ना कुन्ना अन हाज़ा ग़ाफ़िलीन। और वो वक्त भी याद करो जब आपके परवरदिगार ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी औलाद को निकाला और उन्हें खुद उन पर गवाह बनाकर पूछा क्या मैं तुम्हारा रब नहीं, वो अरवाह कहने लगी क्यों नहीं, हम ये शहादत देते हैं। और ये इसलिए कहा कि क़यामत के दिन तुम न कहने लगो कि हम तो इस बात से बिल्कुल बेखबर थे। तो इससे ये पता चलता है कि अल्लाह सुबहानु ताला ने अपने रब होने की गवाही भी दी भी है और लोगों से ली भी है। फिर इसी तरह फरिश्तों की गवाही का भी जिक्र कुरान मजीद में आता है अल्लाह सुब्हानु ताला की तौहीद पर। फरमाया शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु वल मलाइकतु व उलुल इल्म क़ाइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्लाहु वल अज़ीज़ुल हकीम। अल्लाह ने खुद भी इस बात की शहादत दी है कि उसके सिवा कोई इलाह नहीं और फरिश्तों ने भी और अहले इल्म ने भी रास्ते और इंसाफ के साथ यही शहादत दी है। सबकी एक ही गवाही है कि उसके सिवा कोई इलाह नहीं, वही जबरदस्त है और हिकमत वाला है।
یہاں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ فرشتوں اور اہل علم کا بھی ذکر ہے، گویا انسانی مخلوق میں سے علم والوں کی بات یا علم والوں کا درجہ اور مقام کتنا بڑا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر فرشتوں اور اپنے ساتھ کیا ہے کہ ان سب کی گواہی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توحید پر۔ پھر اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گواہی دینا، قرآن مجید میں فرمایا وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ أَئِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى قُلْ لَا أَشْهَدُ قُلْ إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِمَّا تُشْرِكُونَ۔ نیز یہ کہ قرآن میری طرف وحی کیا گیا ہے تاکہ اس سے میں تمہیں بھی ڈراؤں اور ان سب کو بھی جن تک یہ بات پہنچے۔ کیا تم واقعی یہ گواہی دے سکتے ہو کہ اللہ کے ساتھ دوسرے الہ بھی ہیں؟ آپ ان سے کہیے میں تو ایسی گواہی نہیں دیتا، صرف وہ ایک ہی ہے اور میں اس شرک سے بالکل بیزار ہوں جو تم کر رہے ہو۔ تو گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی گواہی دی اور شرک سے بیزاری کا اعلان کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں۔ اور جو بندہ ان دونوں شہادتوں پر یقین رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا اسے جنت میں جانے سے ہرگز نہ روکا جائے گا۔ یعنی توحید کی گواہی سب سے بڑی گواہی ہے اس کائنات میں، کیونکہ شرک سب سے بڑا جھوٹ ہے، اور جو شخص سچے دل سے یہ گواہی دے کہ اللہ ایک ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ پھر اس کو جنت میں ضرور داخل کرے گا۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ الشہید ہے جو اپنے مومن بندوں کی سچائی کی گواہی دیتا ہے۔ یعنی مومن بندے جب لا الہ الا اللہ سچے دل سے کہتے ہیں تو وہ ان کی سچائی کی گواہی دیتا ہے۔ یہ بندوں کے لیے کس قدر فخر کی بات ہے، کتنی عزت افزائی کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے سچ کو تسلیم کر لیتے ہیں اور اس پر ان کی عزت افزائی فرماتے ہیں۔ انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک بدو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، کہنے لگا اے اللہ کے رسول مجھے کسی بہترین چیز کی تعلیم دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا اس طرح کہا کرو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ بدو نے یہ چیزیں اپنی انگلیوں پر گنی اور چل دیا، لیکن کچھ سوچنے کے بعد پھر واپس آ گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے، فرمایا خستہ حال بدو سوچنے لگ گیا ہے۔ اس نے واپس آ کر کہا اے اللہ کے رسول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ سارے تعلیفی کلمات تو اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، میرے لیے کیا ہے، بندے کے لیے کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عربی، جب تم سبحان اللہ کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا تم نے سچ کہا، جب تم الحمدللہ کہو گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم نے سچ کہا، جب تم لا الہ الا اللہ کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا تم نے سچ کہا، جب تم اللہ اکبر کہو گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم نے سچ کہا، اور اس کے بعد آخر میں جب تم اللہم اغفر لی کہو گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا میں نے تجھے بخش دیا۔ یعنی پہلے اللہ تعالیٰ تمہارے کہے ہوئے کی تصدیق فرمائیں گے، یعنی تمہاری گواہی کو سچ فرمائیں گے، اور اس کے بعد تمہیں معاف کر دیں گے، اور جب تم اللہم ارحمنی کہو گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں نے تجھ پر رحم کیا، اور جب تم کہو گے اللہم ارزقنی تو اللہ تعالیٰ کہے گا میں نے رزق دینے کا فیصلہ کر لیا۔ بدو نے اپنے ہاتھ پر یہ سات کلمات شمار کیے اور پھر چل دیا۔ سات کس طرح بنتے ہیں؟ سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اور اللہم اغفر لی، اور اللہم ارحمنی، اور اللہم ارزقنی۔ بہت ہی آسان، ہلکا سا، بہترین ذکر ہے، اور سب اس کو پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتا ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ اسی طرح مومن سے جب قبر میں سوال کیے جائیں گے من ربک، ما دینک، من نبیک، تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے اور تمہارے نبی کون تھے،
तो उस बंदे के जब जवाब ठीक होंगे तो उससे पूछा जाएगा कि तुझे कैसे इल्म हुआ, यानी तुम इस बात की कैसे गवाही दे रहे हो, क्योंकि गवाही तो उस चीज की दी जाती है जो इंसान अपनी आंख से देखता है या उस जगह पर हाजिर होता है, मौजूद होता है। तो वो कहेगा मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी और उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। फिर आसमान से मुनादी ऐलान करेगा तहकीक मेरे बंदे ने सच कहा, इसे जन्नत का बिस्तर बिछा कर दो, इसको जन्नत का लिबास पहना दो और इसके लिए जन्नत की तरफ से दरवाजा खोल दो। तो गोया इस कायनात में जो सच की वैल्यू है वो झूठ की नहीं। तो जो बंदा अपने अकायद को हकीकत के मुताबिक कर लेता है और जो शरह सदर के साथ हक और सच को कबूल करता है, फिर उसके क्या ही कहने, उसके लिए दुनिया और आखरत संवर जाते हैं और पहला ही मरहला आखरत का कब्र के अंदर उसके लिए दुरुस्त हो जाता है। तो इसलिए तौहीद की गवाही देने वालों को दुनिया और आखरत में बेशुमार फायदे मिलते हैं और उनमें से सबसे बड़ा फायदा ये कि इंसान जन्नत के रास्ते पर चल पड़ता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स ला इलाहा इल्लल्लाह की और मेरे रसूल होने की गवाही देता है, जो सिद्क कल्ब और दुरुस्त नीयत के साथ हो यानी सच्ची गवाही देता हो और इस हाल में वो मर जाए तो वो जन्नत की तरफ चलाया जाएगा। इससे बड़ी कामयाबी और क्या हो सकती है। इसी तरह उसके लिए जन्नत में दाखिले का वादा है। ये गवाही इंसान को आग से आजादी दिलाने वाली है। सनाबही कहते हैं कि उबादा बिन सामित रजी अल्लाह नजा की आलम में थे, यानी फौत होने के करीब थे, तो कहते हैं कि मैंने खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि जो शख्स ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह की गवाही देगा, अल्लाह ताला उस पर जहन्नम की आग हराम कर देंगे। गोया एक तरफ जन्नत मिलने का वादा और दूसरी तरफ जहन्नम से खलासी का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को अल्लाह अकबर कहते हुए सुना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये शख्स फितरत पर है। फिर उसने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो आग से आजाद हो गया। इसके बाद जब लोगों ने देखा तो वो बकरियों का चरवाहा था, यानी पहले सिर्फ उसकी आवाज सुनी गई थी और फिर उसको देखा गया तो एक मामूली इंसान था, लेकिन इस कलमे की शहादत ने या कलमा शहादत ने ये गवाही देने ने उसको कितना मुअज्जज और मुकर्रम बना दिया। रिवायात में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुर्बानी का इरादा करते तो दो बड़े मोटे सींगदार सफेद और स्याह रंग के खस्सी मेंढे खरीदते, उनमें से एक अपनी उम्मत के उन अफराद की तरफ से ज़बह करते जो अल्लाह के एक होने और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात पहुंचाने की शहादत दें, और दूसरे अपनी तरफ से और अपने आल की तरफ से ज़बह करते। तो जो बंदा इस बात पर ईमान ले आता है कि अल्लाह अश्शहीद है, वो खुद गवाह है, वो देख रहा है, फिर उसे सबसे पहले अपनी जिंदगी में तौहीद की गवाही देनी चाहिए, क्योंकि सबसे बड़ी अजमत वाली गवाही यही है। इस्लाम की पहली बुनियाद भी यही है और ईमान का पहला रुकन भी यही है और इस पर बेपनाह अजर भी है। और फिर आम रोजमर्रा जिंदगी में भी इंसान सच्ची गवाहियां देने वाला हो, जब लोगों के साथ मामला हो और लोगों के किसी मुकदमे के फैसले में कोई गवाही ली जाए किसी इंसान से, तो उसमें भी सच को अपनाए, अदल व इंसाफ के साथ गवाही देने वाला हो। अल्लाह सुब्हानहु तआला का हुक्म है या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन लिल्लाहि शुहदाअ बिल्क़िस्त वला यज्रिमन्नकुम शनआनु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू इअदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़्वा वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुन बिमा तअमलून। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह की खातिर खूब कायम रहने वाले इंसाफ के साथ गवाही देने वाले बन जाओ। किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें हरगिज इस बात पर आमादा न करे कि तुम अदल न करो, अदल करो, इंसाफ करो, ये तकवा के ज्यादा करीब है। और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह इससे पूरी तरह बाखबर है जो भी तुम कर रहे हो।
इसी तरह इंसान को हक बात पर गवाह बनना चाहिए, जुल्म पर गवाह नहीं बनना चाहिए। फिर इसी तरह एक और अखलाक में ये चीज भी हो कि इंसान बिला तलब गवाही देने के लिए ना जाए, यानी जब तक उसको बुलाया ना जाए तो गवाही देने का शौक नहीं होना चाहिए, क्योंकि गवाही देना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी की बात भी है, और उसमें अगर गवाही झूठी हो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर शदीद वईद भी फरमाई है। हजरत अनस कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबीरा गुनाहों के मुतल्लिक पूछा गया तो आपने फरमाया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, माँ बाप की नाफरमानी करना, किसी की जान लेना और झूठी गवाही देना। और इसी तरह इंसान को सच्ची गवाही छुपानी नहीं चाहिए, ये जहां झूठी गवाही देनी नहीं चाहिए, सच्ची गवाही छुपानी भी नहीं चाहिए। जब उसे बुलाया जाए कि वो आकर गवाही दे तो फिर गवाह को इनकार नहीं करना चाहिए। फरमाया, वला तक्तुमु शहादत वमन यक्तुमहा फइन्नहु आसिमुन क़ल्बु वल्लाहु बिमा तअमलून अलीम। और शहादत को हरगिज ना छुपाओ, जो शख्स शहादत को छुपाता है बिला शुबा उसका दिल गुनाहगार है, और जो काम भी तुम करते हो अल्लाह उसे खूब जानता है। फिर इसी तरह ये कि हर छोटी बड़ी बात पे गवाहियां नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इससे भी दूसरों की जिंदगी तकलीफ में आती है। अब्दुल्लाह कहते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बेहतर मेरे जमाने के लोग हैं, फिर वो लोग जो इसके बाद होंगे, फिर वो जो उसके बाद होंगे, उसके बाद ऐसे लोगों का जमाना आएगा जो कसम से पहले गवाही देंगे और गवाही से पहले कसम खाएंगे, यानी फिर उनका कोई किरदार न होगा और न गवाही और न कसम की कोई वैल्यू होगी, ये चीजें बिल्कुल आम हो जाएंगी। फिर ये भी है कि इंसान को अपने हक में अच्छी गवाहियां इकट्ठी करनी चाहिए, और ये उसी सूरत में हो सकता है जब इंसान का अमल अच्छा हो, इंसान के मामलात अच्छे हों, क्योंकि मरने के बाद लोग भी उसके हक में ये खिलाफ गवाह होते हैं और वो उसके मामले की वजह से ही होते हैं। क्योंकि इंसान बाज़ वक़्त किसी के साथ बहुत भलाई करता है लेकिन उसको अच्छा महसूस नहीं करवाता, तो वो जो फिर दिल में बात होती है लोगों की गवाही उसके मुताबिक होती है। तो इंसान को अपने अखलाक को बेहतर बनाना चाहिए। फिर इसी तरह अच्छे काम करने चाहिए, क्योंकि हर इंसान की एक शोहरत होती है, अगरचे वो खुद उस शोहरत का तलबगार ना भी हो, लेकिन हर इंसान अपनी कंपनी से, अपने काम से, अपने पेशे से पहचाना जाता है। फिर क़यामत के दिन भी लोग उन्हीं लोगों के बीच में उठाए जाएंगे कि जिनके दरमियान दुनिया में वो रहते होंगे। तो इसलिए कायनात की एक एक चीज जो हमारे अमल को देख रही है, हाँ वो दीवारें हैं, हाँ वो इंसान है, हाँ वो मशीनें हैं, वो सब हमारे हक में या खिलाफ गवाही देंगी। इसलिए इंसान को इस चीज की फिक्र होनी चाहिए। इसी तरह कुरान मजीद बंदे के हक में गवाही देगा, अच्छे काम करने वाले जैसे मसाजिद हैं या वो वहां के रहने वाले, फिर फरिश्ते, ये सब जैसे भी इंसान अच्छे काम करेगा उसके हक में गवाही देंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान मजीद पढ़ा करो, क्योंकि ये कयामत के दिन अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारशी बनकर आएगा। फिर इसी तरह रोजे गवाही देंगे कि ऐ रब इसको बख्श दे, क्योंकि इसने मेरी वजह से खाना पीना छोड़ दिया। फिर हजरे असवद गवाही देगा कयामत के दिन, जिसको जबान और आंखें दी जाएंगी और वो अपने छूने वालों के लिए बोलेगा। फिर आजान देने वाले के लिए गवाही देगी, हर चीज जहां जहां तक मुअज्जिन की आवाज जाती है, तर हो या खुश्क हो। फिर इसी तरह इंसान को अहम मौके पर लोगों को गवाह बना भी लेना चाहिए, जैसे कर्ज के मामलात हैं, वसीयत करते वक्त और अहम मुआहदात करते वक्त, और आखिर में ये कि इंसान को अल्लाह सुबहानु तआला को हाजिर और नाजिर जानकर अपने आमाल की दुरुस्तगी के साथ साथ अल्लाह ताला से अपनी इस्लाह की दुआ भी करनी चाहिए। कलमा शहादत कसरत से पढ़ना चाहिए, खुसूसन वुजू के बाद जो शख्स कलमा शहादत पढ़ता है उसके लिए जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं। फिर अल्लाह सुबहानु ताला के रास्ते में शहादत की दुआ भी करनी चाहिए, क्योंकि वो सबसे आला तरीन दर्जा है दुनिया से रुख्सत होने का। अल्लाह ताला हमें अपने उन बंदों में शामिल कर ले जो सच के गवाह हैं, जो तौहीद के गवाह हैं, और अल्लाह सुबहानु ताला हमें बुरे कामों को छोड़ने की तौफीक दे, ताकि
ये तमाम चीजें जो हमारे आस पास है हमारे खिलाफ गवाही न दे। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك يا الله أنت الحسيب يا الله أنت الشافي يا الله أنت المبين يا الله أنت الوكيل يا الله أنت القيوم يا الله أنت المتين يا الله أنت السبوح يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف حالك آپ لوگ चलें आप लोग थक तो नहीं गए पांच एक मिनट पांच सात मिनट हम स्पेयर कर सकते हैं इंशाल्लाह चलें आज दुआ के साथ अपने रिव्यू सेशन का आगाज करेंगे आप लोग अपने पॉइंट्स शेयर कीजिएगा और फिर देखते हैं कि हमने आज के जो दो अस्माउल हुस्ना किए हैं उनका हम प्रैक्टिकली अपनी जिंदगी में कहाँ पे उनको इम्प्लीकेट कर सकते हैं رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين آمين آج کے جو دو نام تھے الشافی اور الشہید اچھا جی اب الشافی پہلے تو یہ دیکھیں کہ الشافی کا مطلب کیا ہے الشافی کا کیا مطلب ہے سفارش کرنے والا یا شفا دینے والا پہلا یا دوسرا آپ نمبر ٹائپ کر سکتے ہیں شفا دینے والا और अल्लाह सुबहान ताला सबसे बड़े शिफा देने वाले हैं जब हम पूरा अल्हम्दुलिल्लाह उस्तादा ने एक्सप्लेन किया जब हम इस नाम को समझ जाएं इस पे यकीन आ जाए हम इस पे तवक्कुल करना सीख जाएं तो इसका हमारी जिंदगी में क्या फायदा होगा या कह लें कि इसका आउटकम क्या होगा हम इसको पूरे तरीके से समझ जाए अल्लाह ताला के अशाफी होने पर हमारा पूरा यकीन है ईमान है तो हमारा अमली जिंदगी में इसका क्या इम्पेक्ट होगा पुरसकून होंगे जिंदगी में कैसी भी बीमारी आए कैसी भी मुश्किल हो कोई दर्द है तो हम आम है ना हम सबके साथ कहीं ना कहीं रोज उठते कुछ ना कुछ चल रहा होता है बच्चों के साथ भी कुछ ना कुछ चल रहा होता है आजकल जैसे देखें कोविड बहुत स्केरी स्केयर करने वाली रिपोर्ट्स भी आती हैं और फिर हम देखते हैं लेकिन अगर ये यकीन हो कि अल्लाह ताला ने हर बीमारी का इलाज पैदा किया है सिवाय किसके मौत के तो इंसान पुरसकून हो जाएगा ना तो वो पुरसकून एक इनर जो कंडीशन है उसको अपने अंदर लाने के लिए हमें अल्लाह ताला के इस नाम को जानना और इस पे ईमान लाना बहुत जरूरी है अच्छा क्या अल्लाह ताला असबाब के बगैर भी शिफा देते हैं बिल्कुल देते हैं और कभी अल्लाह ताला क्या करते हैं ऐसे असबाब पैदा कर देते हैं ऐसे होते हैं ना बाद फलों कहते हैं फलां डॉक्टर तो बहुत अच्छा है मुझे तो उसकी मेडिसिन से बहुत ही सुकून आ गया मुझे मैं तो तंदुरुस्त हो गई उसकी मेडिसिन से तो वो क्या होता है अल्लाह ताला सबब बनाते हैं शाफी शिफा देने वाले अल्लाह ताला ही है लेकिन उस एक खास बंदे को अल्लाह ताला ने क्या बनाया वसीला और जरिया बना दिया इसी तरह मेडिसिन देख लें कुछ लोगों के लिए एक खास दवा जो है वो शिफा का बायस बनती है कुछ को वही दवा एलर्जी कर देती है ऐसे होता है ना जी तो उसमें फिर क्या बात हमें स्ट्राइक करनी चाहिए बजाय दवा को बुरा भला कहें या डॉक्टर के बारे में कुछ गलत बयानी करें या जो भी हमने सबब इख्तियार किया तो हम क्या अपने आप अपने जहन में लाएं अल्लाह ताला की इसके अंदर कोई हिकमत है और शिफा अल्लाह के हाथ में बाद दफा जी अल्लाह पर यकीन होना चाहिए अच्छा जी दूसरा नाम आज हमने किया अशहीद गवाही देने वाला ठीक है तो अल्लाह ताला बंदों पर या मखलूक पर किस तरह गवाह है अल्लाह ताला मखलूक और अपने बंदों पर अपनी तमाम मखलूक पर किस तरह से गवाह है अपने इल्म की बिना पर और अल्लाह ताला खबीर हैं अल्लाह ताला अलीम हैं अल्लाह ताला जाहिर और बातिन को जानने वाले हैं और फिर हमारे दिलों में जो ख्यालात आते हैं अल्लाह सुभान व तआला उनको भी जानने वाले हैं तो
तो इस तरह क्या है कि हम जो भी काम करते हैं, हम जो भी प्लानिंग करते हैं, हमारा थॉट प्रोसेस है, हमारी थॉट्स हैं, वो सब के सब अल्लाह सुब्हान तआला के इल्म में है। तो ये जो अशहीद जो अल्लाह ताला का नाम है, इसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन हमारी लाइफ में क्या होगी, क्या कहाँ पे ये हमारे अंदर इस्लाह पैदा कर सकता है और कहाँ पे हमारे ईमान को बूस्ट दे सकता है। जब हम इतने कॉन्शियस होंगे कि अल्लाह सुबहाना ताला शहीद हैं, गवाह हैं, तो फिर ध्यान जाएगा ना, अल्लाह ताला गवाह हैं, अल्लाह ताला देख रहे हैं अपने इल्म के बिना पर हर वक्त। अल्लाह हम जो भी काम करने लगेंगे, पहला ख्याल जहन में अगर इस नाम को हम अच्छे से समझ लें, कर लें, और फिर क्या होगा, आहिस्ता आहिस्ता इंसान के तकवा का लेवल बढ़ता चला जाएगा, कॉन्शियस होते जाएंगे ना, हर चीज में अल्लाह ताला की पसंद नापसंद आती चली जाएगी। सही, तो उससे क्या होगा कि ईमानी ताकत, ईमानी कुव्वत ज्यादा हो जाएगी, सच्चाई बढ़ जाएगी, तकवा बढ़ जाएगा। और ईमान क्या है, ईमान क्या है, जब हम कहते हैं ना, जुबान दिल में इकरार है, जुबान से इजहार और जवारे से अमल है। तो जब हम सारा कुछ लिल्ला और फिल्ला करेंगे अल्लाह ताला के लिए, इस नाम को जहन में रखते हुए कि अल्लाह ताला शहीद हैं, तो फिर किसके लिए काम करेंगे हम? कोई भी काम करते वक्त गलत है या सही है तो जहन में आएगा ना, अल्लाह ताला देख रहे हैं, तो इस्लाह क्या है, खुद ब खुद होती चली जाएगी। अल्लाह सुब्हान ताला हमें अपनी मारिफत जो है इस तरह अता करें जैसे कि हक है अता करने का, अल्लाह ताला को जानने का हक है, और अल्लाह सुब्हान ताला जो हम इल्म हासिल करते हैं उसको हमारे अमल में ढाल दें। आप सब लोग अपना बहुत ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। यहीं पे अपना सेशन को कंक्लूड करते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा आप लोगों के वक्त देने का। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।